यार मेरे साथ ही ऐसा बार बार क्यों हुआ है कि कस्टमर आके बोल रहा था भाई मेरा फोन बार बार स्विच ऑफ। हेलो गाइस, मैं हूं सुरमान और मेरा एक छोटा मोटा मोबाइल रिपेयरिंग है। मैंने कस्टमर को बोला इस फोन में मेन दिक्कत क्या है, तब कस्टमर ने बोला बार बार वीवो का लोगो आ रहा है। लग जाता अपना काम पे। पूरा फोन खोलने के बाद इसका जो वॉल्यूम पावर ऑन बटन होता है वो खराब है। फिर क्या इसका पुराना पत्ता को अच्छे से खोलने के बाद जो पावर ऑन का बटन प्यार से इसको निकालने के बाद मेरे पास जो नया पत्ता से वॉल्यूम ऑन ऑफ करने का जो स्विच था वो मैंने के बाद वहाँ पे लगा दी। गाइस सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।